आइए CHSL में आया हुआ ये क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, एनालॉजी का ये क्वेश्चन है। तो इसमें लिखा है 18 का जो संबंध 9 से है वही संबंध 12 का किससे होगा। ठीक है, तो आपके दिमाग में आएगा ये तो 18 है, तो 18 को अगर 2 से डिवाइड करेंगे तो 9 आ जाएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से यानी कि 12 को हम 2 से डिवाइड करेंगे तो 6 आ जाएगा, लेकिन 6 तो ऑप्शन में ही नहीं है, तो यानी कि ये तो हमारा तरीका गलत है। तो हम दूसरा तरीका अपनाते हैं कि 18 का वर्ग करके देखते हैं। हमने 18 का वर्ग किया तो 324 आया। ठीक है, इन 324 के इन डिजिटों को अगर हम ऐड करेंगे तो 3 + 2 + 4 तो कितना आ जाएगा 9, यानी कि 9 आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो यानी कि तो ठीक बैठ रहा है। तो इसी तरीके से हम 12 का स्क्वायर करके देखेंगे। तो 12 का स्क्वायर करेंगे तो 144 आएगा। तो इनकी डिजिट को जोड़ के देखो, 1 + 4 + 4 ये कितना आ जाएगा 9 आ जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो कैसी लगी ये ट्रिक कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।